अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम बानू और हाज़िर हूँ एक नए मौजू के साथ। नाज़रीन कराम, सर्दियों का मौसम जो है वो अपने उरूज पर है और ये मौसम ऐसा होता है कि ये आते वक़्त अपने साथ मुख्तलिफ बीमारियाँ लेकर आ रहा होता है। इन बीमारियों में नज़ला, ज़ुकाम, बुखार और क़ुव्वत मुदाफ़अत जो है वो जिन लोगों की कमज़ोर होती है, ये बीमारियाँ उन पर ज़्यादा अटैक कर रही होती हैं। ख़ास तौर पर बच्चे और बुज़ुर्ग जो लोग होते हैं या वो लोग कि जो बीमार होते हैं, किसी और बीमारी का शिकार होते हैं, तो इन बीमारियों का भी साथ-साथ उनको सामना करना पड़ता है। नाज़रीन कराम, रात को आप पूरी रात जो है वो आपका बच्चा जो है वो सो नहीं सका, खाँसता रहा, उसको ज़ुकाम था, या आपके वालिद साहब बुज़ुर्ग, कोई भी फैमिली का कोई या वालिदा आपकी, तो आप रात भर उनकी तीमारदारी में लगे रहे और आप खुद भी नहीं सो पाए। आज आपको हम इस पूरे के पूरी सिस्टम से, इस पूरी के पूरी जो मुदाफ़ियाती निज़ाम आपका जो दरम-बरम हो चुका है, इसको दोबारा बहाल करने के लिए एक वही पुराना काढ़ा जो है, जो हमारी नानियाँ और दादियाँ बनाकर हमें दिया करती थीं और आजकल हम उसको भूल चुके हैं, उसको दोबारा रिवाइव करते हैं और आपको एक आसान सी तरकीब में बताता हूँ, जिससे आप 10 मिनट के अंदर-अंदर एक ऐसा एक्सपेक्टोरेंट, एक ऐसी दवा तैयार कर लेंगे कि जो डॉक्टर को आप हज़ारों रुपए देकर भी ऐसी महफूज़ दवा जो है वो आप नहीं बना सकते। तो कागज़ और कलम लीजिए, हम डायरेक्ट बढ़ते हैं तरकीब की तरफ। सबसे पहले आपने ये करना है, एक पैन ले लें, उसमें 1.5 कप पानी डालना है आपने। उस 1.5 कप पानी में आपने चंद पत्ते जो हैं वो तुलसी के ले लेने हैं। अगर आपके पास तुलसी मौजूद नहीं है या आप पहचानते नहीं हैं उसे, तो आप न्याज़बो का पता, अगर आपके नज़दीक आपके घर के पास-पास कहीं पौधा लगा हुआ है, तो उससे 2-3 पत्ते आप तोड़ लें। इसके बाद आपने करना ये है कि आधी चम्मच जो है वो कुटी हुई अदरक आपके पास होनी चाहिए और एक चुटकी जो दालचीनी का पाउडर है, ये आपने डाल देना है उसमें, और एक ही चुटकी जो काली मिर्च है, ये आपने उसमें डाल देनी है। इसको 4 या 5 मिनट तक इसको उबलने देना है आपने। ठीक तरह से ये उबलने के बाद इसको आप ठंडा कर लें, उतार लें और छान कर किसी प्याले में आप इसको जो है वो, अगर आप खुद बीमार हैं, खुद नज़ला ज़ुकाम का आप शिकार हैं, तो ये एक बेहतरीन जोशांदा है, जो मेरा ख़्याल है शायद फ्री में तैयार हुआ है या बहुत कम पैसों में तैयार होगा। ये आप रात को किसी वक़्त ले सकते हैं ऐसे, दिन में किसी वक़्त ले सकते हैं, या आपके जो बुज़ुर्ग या बच्चा कोई भी है, बच्चों को थोड़ा-सा ये ख़्याल कीजिए कि इसका आधी मिक़दार दीजिए, ताकि उनको ज़्यादा जो है ये ज़रा गर्म तासीर होती है इसकी। तो ये चीज़ें इस्तेमाल करें। इसके बाद दूसरी रेमेडी जो आपको हम बता रहे हैं आज, वो रेमेडी ये है कि आपने इस बीमारी में ज़ुकाम, नज़ला जो आपको हो रहा है, आपको क्लॉग्ड हो गई है, नाक बंद है आपकी, पूरे का पूरा रेशा आपके चेहरे पे जमा हुआ है, इसमें दूसरी रेमेडी आपने ये करनी है कि आपने गरारे करने हैं नमक वाले पानी से। नीम गर्म पानी में 1 चुटकी नमक की डाल लें, 1 चम्मच नमक की डाल लें, उसको खूब अच्छी तरह से हिलाकर दिन में 2 या 3 बार ये गरारे करेंगे। गरारे करने से होगा ये कि आपका जो पूरे का पूरा जो मुँह के अंदर का जो सिस्टम है, उससे एक तो आपका जो मुँह के अंदर की जो सेहत है, जो नाक बंद होने की वजह से आप चूँकि साँस जो है वो मुँह से लेते रहें, तो आपका मुँह जो है वो थोड़ा-सा सूद हो जाएगा, अच्छा फ़ील करेगा, और जो दूसरा जो आपका बलगम जो जमा हुआ है ऊपर नसों में, वो नरम होगा, वो निकलेगा। इसके बाद आपने ये करना है कि नीम गर्म पानी का 1 गिलास ले लें, उसमें 1 नींबू निचोड़ें, ये पी लें। 2-3 दफ़ा दिन में ये इस्तेमाल करेंगे आप, नींबू से ये होगा कि इसमें चूँकि विटामिन सी होती है और विटामिन सी जो है वो आपका इम्यून सिस्टम को बहाल रखती है। तो ये चीज़ें जो हैं, और ख़ास तौर पे संगतरों का, माल्टों का, इनका इस्तेमाल आप ज़्यादा करें। अक्सर एक मिथ हमारे यहाँ ये पाया जाता है कि जी ठंडा मौसम है और इस मौसम में ये माल्टे और ये नींबू वगैरह खाना ये ठीक नहीं है। ये बिल्कुल गलत मिथ है। चूँकि ये सब की सब चीज़ें इसी मौसम में पैदा होती हैं और कुदरत जो है, जो ये पैदा कर रही होती है, उसका मंशा भी यही है कि आप लोग अगर बीमार हैं, तो आपका इम्यून सिस्टम बेहतर हो। ये चीज़ें आप जितनी ज़्यादा खा सकें, आपका इम्यून सिस्टम जो है, वो उससे बेहतर होगा। बिल्कुल डिहाइड्रेशन जो है उससे बचें। आप जो है अपने जो आप चूँकि एक मूड आपका ऑफ है, आप बिल्कुल काम नहीं कर पा रहे, रात को आपने जो है वो पूरी की पूरी रात जाग कर गुज़ारी है, तो उस हवाले से ये करें
کہ دن میں آپ خوب ریسٹ کریں، آرام کریں، اپنا کمرے کے پردے ہٹائیں، بالکل آکسیجن آنے دیں، اپنی آکسیجن کو فیل کریں، لمبے لمبے اور گہرے سانس لیں، اور انشاءاللہ یہ جو کاڑھا اور یہ جو ترکیب آپ کو چند ایک بتائی ہیں، ان سے آپ کو ضرور افاقہ ہوگا. اور اگر آپ کو افاقہ ہو جائے تو یہ چیزیں دوسروں کو بھی شیئر کریں، یہ اس ویڈیو کو شیئر کر دیں. اور باقی آپ سے میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ اس کو آپ سبسکرائب کریں میرے چینل کو، وہ آپ خود ہی کریں گے. اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنے بزرگوں کا، والدین کا. رات کو آپ نے ان کی تیمارداری کرنی ہے، ان سے پوچھنا ہے. آپ ایک اچھی نیند لیں گے آج انشاءاللہ. یہ کاڑھا چونکہ آپ نے تیار کر کے ان کو پلانا ہے، وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنے اس چینل کا بھی. ملتے ہیں آپ سے کسی اور ویڈیو، کسی اور موضوع میں. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ ناصر.